गुड। आइए ताबिश से कुछ गुफ्तगू करते हैं। जी ताबिश, कैसे हैं आप? जी सर, ठीक। पहले तो आपको मुबारक कि आपने पाकिस्तान को ज्वाइन किया है। ताबिश खोकर ने अभी कुछ दिनों कबल ट्रैफिक पुलिस का इम्तिहान पास किया और बहुत ही मेहनत से, लगन से, शौक़ से इनकी सिलेक्शन हो गई है, जो कि ताबिश के लिए और इसके ख़ानदान के लिए बड़ी ही खुशी की बात है। मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। आइए ताबिश से कुछ पूछते हैं कि उनके अंदर कौन सा फ़न है, ऐसा कौन सा टैलेंट है जो उनके अंदर छुपा हुआ है, और वो हम सुनेंगे और नाजरीन भी सुनेंगे। जी ताबिश। जी, मेरे में मैं मुख्तलिफ़ किस्म के परिंदे और जानवरों की आवाज़ें निकालता हूँ। बचपन से जो मेरे में टैलेंट है, मैं कोई भी जानवर को सुनता था तो उसको कॉपी कर लेता था। घर में आके मैंने प्रैक्टिस करता था। मामा पापा मुझे कहते थे ये क्या करता रहता है ट्रेनिंग, तो बड़ा मेरे बड़े मुझे डांटते थे, यार ये क्या करता रहता है। तो अब जाके मैं कॉलेज, यूनिवर्सिटी, स्कूल में फेमस रहा। गुड। तो मेरी पहचान ही इससे होती है। मैं जब परफॉर्म करके आता हूँ तो सारे बच्चे मेरे साथ पिक्चर्स उतारते हैं, पूछते हैं यार आप में कैसे है टैलेंट। जी जी। तो आपको भी अपने टैलेंट से एंटरटेन करता हूँ। अच्छा ताबिश, आप ये बताएं कि सबसे पहले तो आपने अपनी मर्ज़ी का सुना, मगर एक मैं भी कहूँगा कि जो मेरी मर्ज़ी भी होगी ना कि आपके अंदर कितना टैलेंट है, कितना फ़न है। तो सबसे पहले आप हमें किस परिंदे की आवाज़ सुनाना चाहेंगे? चिड़िया। हाँ माशाल्लाह जी, चिड़िया। ये पकड़ें। क्लैप कर सकते हैं आप। थैंक यू। आप किस लिए खड़े? और दो छोटे छोटे मैग्नेट होते हैं, ऊपर फेंकते हैं, आपस में टकराते हैं, कुछ इस तरह से आवाज़ आती है। जस्ट इमेजिन। जी जी। गुड। और वो क्लैपिंग। मोर। टर्की आपने देखा होगा, जानवर परिंदा है। एक्सीलेंट। ये उल्लू अक्सर शाम के टाइम जंगल, बियाबाद में, सुनसान जगहों पे बोलता है। हेलीकॉप्टर, उसके 3 मोशन होते हैं। पहला फ्लाई कर रहा होता है, जब सर पे होता है, और फिर लैंड कर रहा होता है, कुछ इस तरह से। सर पे आ गया, लैंड हो गया। मच्छर, सर्दियों में अक्सर आप लेटे होते हैं, पंखा नहीं जा रहा होता, आपके कान के पास आके बैठता है, फिर उड़ता है, काटता है, फिर जाता है, कुछ इस तरह से। ये बैठा है, अब बैठ के उड़ेगा। वो गया। बिल्लियों की लड़ाई, अभी बातचीत हो रही है, नैन में टक्का आपस में लड़ा है, लड़ाई बाद में होगी, कुछ इस तरह से। एक शरीफ और एक बदतमीज है, एक कहती है लड़ना है, दूसरी कहती है छड्डो यार लड़के की रखे है, कुछ इस तरह। दूसरी शरीफ है, कहते आप बचपन में सर अपनी हमसाओं की, अपने रिश्तेदारों की घंटी बजा के भागे होंगे। जी बिल्कुल। तो कुछ इस तरह से। डोरबेल। और टॉम एंड जेरी में डक आती है, डोनाल्ड डक, उसकी मामा स्विम करके चले जाती है, वो अपनी माँ को चीखती है, चिल्लाती है, पुकारती है, बहुत जद्दोजहद करती है, माँ मुझे भी ले जा, कुछ इस तरह से। ये और मेंढक, जंगल में शेर जब घुराता है, जब उसके इलाके में कोई दूसरा जानवर आता है तो वो उसको चेतावनी देता है, उसको कहता है कि मेरे इलाके में ना, कुछ इस तरह से, फिर उसको घुरा के जवाब देता है। ये थैंक यू, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अभी आपने
बड़ी ही ज़बरदस्त अंदाज में ताबिश ने मुख्तलिफ़ परिंदों की और जानवरों की आवाज़ें हमें सुनाई हैं, तो बड़ी खुशी की बात है। ये होता है टैलेंट। उनके वालिद से कुछ बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर आपका नाम? मेरा नाम रहील खोखर है। राहिल खोकर साहब, बड़ा ही मज़ा आया। आपके बेटे में ऐसी खूबी है कि वो हर परिंदे की, हर जानवर की आवाज़ निकाल सकता है। इसमें आपने कितना प्रमोट किया अपने बेटे को? ये शुरू से ये माल्टन द न्यू स्कूल का स्टूडेंट है जी। उधर इनकी टीचरों ने, इनके साजा ने इसकी बहुत केयर की और उन्होंने देखा कि इस बच्चे में बहुत ज़्यादा टैलेंट है और वो अपने घर पे भी लेके जाते थे और ट्यूशन भी जाता था, तो इसको ये प्रमोट करते थे अपने फंक्शंस में, अपने प्रोग्राम में इसको हिस्सा देते थे और ये बहुत ही सेलिब्रेट करते थे इसके। माशाल्लाह। देखिए जी, ताबिश खोकर ने हर जगह परफॉर्म किया है और इंशाअल्लाह मज़ीद ये पाकिस्तान का नाम रोशन करेगा। मैं उन तमाम अहबाब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जो ताबिश को इतना प्रमोट कर रहे हैं, साथ इनके वालिद साहब, इनकी वालदा और भी जो इसके ख़ानदान के लोग इसे प्रमोट कर रहे हैं। तो हमने कोशिश करनी है कि ताबिश को प्रमोट करना है कि गवर्नमेंट सतह पर इसको कोई ना कोई एक्टिविटी दी जाए ताकि ये अपने फ़न को, ये एक फ़न है, अपने फ़न को पूरी दुनिया में उजागर करके अपना और अपने वालिदैन का नाम रोशन करे। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू सो मच सर। ताबिश, थैंक यू। थैंक यू सर। हमारा पाकिस्तान